अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए। आप? आज के बजरी का क्या रेट बताएं? बजरी पट्टा 350, बड़ा 450, लोटिनो बड़ा 3000 रुपये का, छोटा 2000 रुपये का, बिलू 2000 रुपये का, फिशर 1300, 1500, कॉकटेल, डफ और फिंच, इन तीनों आइटम का कोई ऑर्डर नहीं था। ठीक है, मेरा नाम है अखलाक अहमद। 0300 8220 मेरा नंबर है। किसी भाई के पास 100-200 दाने हो तो वीडियो शेयर करा के रेट ले लें, इंशाल्लाह राइडर भेज देंगे। आज तारीख़ है भाई 3 सितंबर 2023। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।